Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications. And this is absolutely free. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी अदरक की चाय के फवाइद और बनाने का तरीका। ताज़ा अदरक को अच्छी तरह धोकर मिट्टी और गंदगी वगैरह से साफ कर लें और उसे छीलने की ज़रूरत नहीं। फिर इसे टुकड़ों में काट लें और 1 कप चाय के लिए 1 इंच अदरक का टुकड़ा काफ़ी है। फिर किसी बर्तन में 1 स्लाइस अदरक और 1 कप पानी डालकर तेज़ आंच पर पानी में उबाल आने तक पकाएं और जब पानी उबलने लगे तो आंच को हल्का करें और 5 मिनट तक, या अगर तेज़ जायका चाहते हैं तो 10 मिनट तक पकाएं और फिर किसी मोटी छलनी में इसे छान लें ताकि अदरक के अज्जा कैवे में रह जाएं। नोट: इस कैवे में आप नींबू और मज़ीद जायके और अफादियत को बेहतर बनाने के लिए इसमें शहद डालकर पी लें। अदरक की चाय नज़ला, खांसी और खुश्क जिल्द का इलाज अब आपके हाथ में है। मौसम सरमा 3 बीमारियों नज़ला, खांसी और खुश्क जिल्द को ज़रूर अपने साथ लाता है और इस मौसम में आपको अपने इर्द गिर्द मौजूद हर दूसरा फर्द ज़रूर इन बीमारियों में से किसी न किसी बीमारी का शिकार दिखाई देगा। ताहम इन मौसमी बीमारियों का इलाज हम चंद कुदरती नुस्खों की मदद से घर बैठे भी कर सकते हैं। हम यहाँ आपको चंद ऐसे कुदरती नुस्खे बताने जा रहे हैं जो आपको नज़ला, खांसी और खुश्क जिल्द के मसाइल से निजात दे सकता है। पानी का इस्तेमाल: मौसम सरमा में ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए क्योंकि ज़ुकाम की सूरत में आपके जिस्म का बेशतर पानी खारिज हो जाता है। बिलखसूस अगर आपको कैफ या इसहाल की शिकायत भी हो तो कोशिश करें कि ऐसे मशरूबात से दूर रहें जिनमें कैफीन शामिल हो। आप पानी की मिकदार को पूरा करने के लिए मुख्तलिफ फलों के जूस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। शहद का इस्तेमाल: खांसी का दर्द कम करने के लिए शहद एक बेहतरीन दवा के तौर पर काम कर सकता है। शहद गले की खराश में तमानियत बख्शता है। इसके अलावा अगर आपकी खांसी जरासीमों के इन्फेक्शन की वजह से है तो शहद के इस्तेमाल से इस खांसी की मुद्दत कम हो सकती है। दूध का इस्तेमाल: दूध भी एक ऐसी कुदरती ग़िज़ा है जिसमें खुश्क जिल्द का इलाज छुपा है। दूध में ऐसी खुसूसियात पाई जाती हैं जो खुश्क जिल्द को शफा फराहम करती है। खुश्क जिल्द से निजात के लिए दिन में 2 मरतबा 4 खाने के चम्मच दूध में हल्के गुलाब के चंद कतरे शामिल करके अपने पूरे जिस्म पर लगाएं और 10 मिनट के बाद ठंडे पानी से धो लें। नमक मिले पानी का इस्तेमाल: खांसी और जुकाम से निजात हासिल करना चाहते हैं तो नमक मिले पानी के गरारे करें। यह बहुत ही आम और कारआमद नुस्खा है। इस मखसूस पानी के गरारे करने से आपके गले की सूजन में कमी वाक़या होगी और आपको आराम मिलेगा। 1 गिलास गर्म पानी में 1 चाय का चम्मच नमक शामिल कर लें और अब इस पानी को 15 मिनट तक मुंह में रखने के बाद थूकते जाएं और ये अमल बाकी बचे हुए पानी के साथ दोहराते जाएं। अदरक और पुदीने का शरबत: खांसी का इलाज अदरक और पुदीने के शरबत से भी किया जा सकता है। अदरक आपके फेफड़ों में मौजूद बलगम को साफ करता है जबकि पुदीना खांसी को रोक सकता है। ये फायदेमंद शरबत तैयार करने के लिए 3 खाने के चम्मच पिसा हुआ अदरक और 1 खाने का चम्मच पुदीना लेकर 4 कप पानी में शामिल कर लें। इस पानी को अच्छी तरह उबालने के बाद छान लें। ठंडा करने के बाद 1 कप में डाल दें। आप इसमें 1 चम्मच शहद भी शामिल कर सकते हैं। इस शरबत को एक बोतल में महफूज कर लें और चंद घंटे बाद 1 चम्मच इस्तेमाल करें। आप इसे
3 हफ्तों तक फ्रिज में महफूज कर सकते हैं। नारियल का तेल। नारियल के तेल का इस्तेमाल कुछ जिल्द की रोकथाम करता है। इस तेल में फैटी एसिड की भारी मिकदार पाई जाती है, जो कि आपकी जिल्द की खोई हुई नमी को वापस लौटाती है। सोने से पहले लगाइए और पूरी रात लगा रहने दें। आप इसे नहाने के बाद भी लगा सकते हैं। ये बासानी जिल्द में जज़ब हो जाता है। खुश्क जिल्द पर नारियल का तेल रोजाना लगाइए।